अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शेख महबूब अहमद है और मैं शेख कैटल फार्म से हूँ। अब जो बछड़ी हम आपको दिखाने के लिए जा रहे हैं, ये बछड़ी चोलिस्तानी में हमने सीमन रखवाया था रोजी 777/8 का, तो ये बछड़ी पैदा हुई थी। अब इस बछड़ी में हमने पोटोजो सीमन रखवाया कोलंबिया का। दस 7 को हमने इसमें सीमन रखवाया था। अब ये माशाल्लाह डॉक्टर से भी चेक हो चुकी है, कंफर्म हो गई है और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला इसमें से हमें कोई अच्छा बच्चा या बच्ची अता फरमाए। हम तमाम फार्मर हजरात को और शौकीन हजरात को इनवाइट करते हैं कि वो लोग आएँ, आके हमारे फार्म का विज़िट करें। अगर उनको हमारे फार्म का कोई भी जानवर पसंद आता है तो हम खिदमत के लिए हाजिर हैं। जो फार्मर ब्रह्मन की ब्रीडिंग की तरफ आना चाहते हैं और उनको ब्रह्मन का सीमन नहीं मिल रहा, हमारे पास सीमन बैग भी आपको मिल जाएंगे और ब्रह्मन का सीमन भी मिल जाएगा, लेकिन वो आपको हमारे फार्म से आके लेना होगा। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन दबाएं ताकि हर नया आने वाला नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।